हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल स्कॉलर्स वर्ल्ड। आज हम पढ़ेंगे पीएमआई, प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन। तो मैं आप लोगों को सिंपल इस चैप्टर को कैसे हाफ एन आवर में प्रिपेयर कर सकते हैं ये वीडियो बताऊंगा। इसमें आपकी पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी, तो आप इस वीडियोस को ध्यान से देखिए और अच्छा लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करिए। तो आइए देखते हैं प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन होता क्या है। वेरी फर्स्ट थिंग इज इट इज एप्लीकेबल ओनली फॉर नेचुरल नंबर्स, सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स। तो इसका स्टेटमेंट क्या है, किसको बोलेंगे प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन? तो इसके लिए सपोज पी ऑफ एन बी एनी स्टेटमेंट इन्वॉल्विंग नेचुरल नंबर्स, सच दैट फर्स्ट कंडीशन इज स्टेटमेंट इज ट्रू for n is equal to 1, that is p of 1 is true। तो इसको हम बोलते हैं, this is called basic step। इसके बाद जो स्टेटमेंट आती है, then we assume that p of n is true for n is equal to k, where k is any natural number, that is p of k is true। इस step को बोलते हैं, this is called inductive step। inductive step और hypothesis, क्योंकि आप इसमें assume कर रहे हैं। third is on the basis of inductive step prove that p of k plus 1 is also true। this is called PMI। फिर आप कह सकते हैं on the basis of above three steps principle of mathematical induction is verified। तो आइए इस बेसिस पे हम एक्सरसाइज करते हैं। एक ही इस एक्सरसाइज है इस चैप्टर की, और जो एग्जांपल्स हैं दे आर ब्यूटीफुल एग्जांपल्स। आप सारे एग्जांपल्स को ज़रूर करिए, क्योंकि जैसे ही आप एग्जांपल्स करेंगे तो सारे फंडामेंटल्स क्लियर हो जाएंगे। तो मैं एक्सरसाइज के वही क्वेश्चन पिक करूँगा जिसमें आपके सारे फंडामेंटल्स कवर्ड हों। तो स्टार्ट करते हैं हमारी एक्सरसाइज 4.1। तो इसका जो क्वेश्चन अब हम करने जा रहे हैं वो है पहला क्वेश्चन बोल रहा है 1 + 3 + 3² एंड सो ऑन टिल 3 to the power n-1 इज इक्वल टू 3n-1/2। ये हमें प्रूफ करना है। तो इसमें हम कैसे स्टार्ट करेंगे, हम इसमें स्टार्ट करेंगे सपोज द गिवन स्टेटमेंट इज P of n such that P of n is 1 + 3² + so on till 3 to the power n-1 is 3n-1/2। Step 1 for n is equal to 1, P of 1 is such that 1 is equal to 3 to the power 1-1/2 or 1 is equal to 1. LHS is equal to RHS, therefore P of 1 is true। फिर हम चलते हैं स्टेप 2 पे। स्टेप 2 पे हम क्या करेंगे, assume that
p of n is true for n is equal to k, where k belongs to natural number. So what is pk? Pk is such that 1 plus 3 plus 3 square and so on till 3 of k minus 1 is equal to 3k minus 1 by 2. Step 3. To prove p of k plus 1 is true. That is, what is p of k plus 1? It is 1 plus 3 plus 3 square plus so on till 3 to the power k plus 1 minus 1 is 3 to the power k plus 1 minus 1 by 2 is true. You have to prove its truthness. So, इसको हम कैसे यूज करते हैं? इसमें आप हमेशा step 2 का यूज करते हैं. तो हम क्या बोलेंगे? With step 2, 1 plus 3 plus 3 square up to so on till 3 of k minus 1 is 3k minus 1 by 2. Then adding 3 raised to power k on both sides. So 1 plus 3 plus 3 square plus so on till 3 to the power k minus 1 plus 3 to the power k plus 1 minus 1. तो आपने 3 के दोनों तरफ ऐड कर दिया, that is 3k minus 1 by 2 plus 3k. ये हो जाएगा plus 3k minus 1 plus 3 of k plus 1 minus 1 लिख सकते हैं, और right hand side में आपका हो जाएगा, देखिए आपने 2 का LCM ले लिया, यह हो जाएगा 3k minus 1 plus 2 times of 3k upon 2. तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए, यह हो जाएगा 3 times of 3k minus 1 by 2, और यह हो जाएगा 3 raised to power k plus 1 minus 1 by 2. It means 1 plus 3 plus 3 square and so on. We will write only the last term, which is 3 raised to power k plus 1 minus 1 is this. Therefore, P of K plus 1 is true. यही आपको proof करना था, ये true होता है या नहीं होता. So now you can say with above 3 steps, and principle of mathematical induction, PAN is true. आइए अगला important question करते हैं. अगला important question है, question number 8. क्वेश्चन नंबर 8 में आप लोगों के लिए लिख देता हूं, 1 into 2 plus 2 into 2 square plus 3 into 2 cube and so on till n into 2 raised to power n. This is equal to n minus 1 into 2 raised to power n plus 1 plus 2. को सॉल्व हम करेंगे, लेट p of n सच दैट 1 into 2 plus 2 into 2 square plus 3 into 2 cube and so on till n into 2 raised to power n. This is n minus 1 2 raised to power n plus 1 plus 2. Step 1. For n is equal to 1, p of 1 is such that 1 into 2 is equal to 1 minus 1 into 2 raised to power 1 plus 1 plus 2. Or 2 is equal to 2. Therefore, P of 1 is true. Step 2. Assume that P of n is true for n is equal to k, where k is any natural number. So, therefore, P of k is such that 1 into 2 plus 2 into 2 square plus 3 into 2 cube plus so on till k into 2 raised to power k is equal to k minus 1 into 2 raised to power k plus 1 plus 2. इसकी truthness आपने assume कर ली. इस assumption के basis पे आपको P of k plus 1 derive करना है, that it is true. Step 3 क्या है? To prove
पी ऑफ के प्लस वन इज ट्रू। देखिए इसको ट्रू प्रूफ करने के लिए आपका ये जो लास्ट टर्म है ये आना चाहिए के प्लस वन इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन, मतलब यहाँ पे के इंटू टू के तो है, इसके बाद अगला टर्म होना चाहिए के प्लस वन इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन, तो वो आप सिंपली ऐड कर सकते हो, एडिंग के प्लस वन इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन ऑन बोथ साइड्स ऑफ इक्वेशन वन ऑफ स्टेप टू, इसमें आप ये ऐड कर दीजिए, मतलब जो आपके पास टर्म्स थे दैट इज वन इंटू टू प्लस टू इंटू टू स्क्वायर प्लस थ्री इंटू टू क्यूब प्लस सो ऑन टिल के इंटू टू के तो था, इसमें आपने ऐड कर दिया के प्लस वन इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन, और सिमिलरली राइट हैंड साइड में हो जाएगा आपका के माइनस वन इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन प्लस टू, और आपने जो ऐड किया दैट इज के प्लस वन इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन, तो आप सिर्फ राइट हैंड साइड सॉल्व करते जाइए के माइनस वन प्लस के प्लस वन और टू रेस्ट पावर के प्लस वन आपने कॉमन ले लिया, तो ये हो जाएगा टू के मीन्स के इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन प्लस वन प्लस टू, तो आपको राइट हैंड साइड बेसिकली क्लियर होना चाहिए कि आपको प्रूफ करना है के प्लस वन माइनस वन इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन प्लस वन प्लस टू, दिस इज बेसिकली व्हाट वन इंटू टू प्लस टू इंटू टू स्क्वायर प्लस सो ऑन टिल द लास्ट टर्म दैट इज के प्लस वन इंटू टू रेस्ट पावर के प्लस वन, और यही आपको प्रूफ करना था, देयरफोर पी ऑफ के प्लस वन इज ट्रू। तो वी कैन से विद द अबव थ्री स्टेप्स एंड प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन पी ऑफ एन इज ट्रू। तो आइए इसका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करते हैं, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11। ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लिख देता हूं, वन अपॉन वन इंटू टू इंटू थ्री प्लस वन अपॉन टू इंटू थ्री इंटू फोर प्लस वन अपॉन थ्री इंटू फोर इंटू फाइव प्लस सो ऑन टिल माई लास्ट टर्म इज एन इंटू एन प्लस वन इंटू एन प्लस टू, एंड दिस इज इक्वल टू एन इंटू एन प्लस थ्री अपॉन फोर टाइम्स ऑफ एन प्लस वन इंटू एन प्लस टू। ये हमें प्रूफ करना है, तो हम कैसे प्रूफ करेंगे, विल स्टार्ट, लेट P of n is such that 1 upon 1 into 2 into 3 plus 1 upon 2 into 3 into 4 plus 1 upon 3 into 4 into 5 plus so on till last term is n into n plus 1 into n plus 2, and this is equal to n into n plus 3 upon 4 into n plus 1 into n plus 2। तो अब step 1 करते हैं, हम step 1 बोलता है for n is equal to 1 वन अपॉन वन इंटू टू इंटू थ्री, और ये वाला टर्म होगा वन इंटू वन प्लस थ्री अपॉन फोर इंटू वन प्लस वन इंटू वन प्लस टू। तो लेफ्ट हैंड साइड तो आपने कुछ नहीं किया, ये आप कर देंगे फोर अपॉन फोर टू इंटू थ्री, और वी कैन से वन अपॉन सिक्स इज इक्वल टू वन अपॉन सिक्स, देयरफोर पी ऑफ वन इज ट्रू, क्योंकि ये हो थ्री इंटू टू सिक्स होगा और ये भी फोर फोर कैंसिल हो गए वन बाई सिक्स, मेरा पी ऑफ वन तो ट्रू प्रूफ हो रहा है। नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप स्टेप टू, एज्यूम दैट पी ऑफ एन इज ट्रू फॉर एन इज इक्वल टू के, वेयर के बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर, सो दैट इज पी ऑफ के इज सच दैट 1 upon 1 into 2 into 3 plus 1 upon 2 into 3 into 4 plus 1 upon 3 into 4 into 5 and so on till the last term, and last term will be k into k plus 1 into k plus 2, this is equal to k into k plus 3 upon 4 times of k plus 1 into k plus 2, suppose this statement is true। तो
इसको यूज करके हमें स्टेप थ्री प्रूफ करना है, टू प्रूफ पी ऑफ के प्लस वन इज ट्रू। इसके ट्रू प्रूफ करने के लिए आप देखिए, आपको लेफ्ट हैंड साइड में लास्ट टर्म चाहिए वन अपॉन के प्लस वन इंटू के प्लस वन प्लस वन इंटू के प्लस वन प्लस टू। सो दिस टर्म विल एड ऑन बोथ साइड्स ऑफ इक्वेशन वन। जब हम दोनों साइड्स में ऐड करेंगे तो पहला टर्म हो जाएगा वन इंटू टू इंटू थ्री प्लस वन इंटू टू इंटू थ्री इंटू फोर प्लस वन अपॉन थ्री इंटू फोर इंटू फाइव प्लस सो ऑन। और ये एक टर्म तो था ही के इंटू के प्लस वन इंटू के प्लस टू, ये एक टर्म और ऐड हो जाएगा विच इज वन अपॉन के प्लस वन इंटू के प्लस टू इंटू के प्लस थ्री। और यही मेरा लेफ्ट हैंड साइड होएगा, तो मेरा राइट हैंड साइड क्या होगा, के इंटू के प्लस थ्री अपॉन फोर टाइम्स ऑफ के प्लस वन इंटू के प्लस टू। और ये टर्म जो आपने ऐड किया वो इसके साथ भी आ जाएगा, मतलब वन अपॉन के प्लस वन इंटू के प्लस टू इंटू के प्लस थ्री। तो बस आपको राइट हैंड साइड सॉल्व करना है, आप फोर के प्लस वन इंटू के प्लस टू इंटू के प्लस थ्री का एलसीएम ले लीजिए, ये हो जाएगा के इंटू के प्लस थ्री का होल स्क्वायर प्लस फोर इंटू के प्लस वन इंटू के प्लस टू तो है ही, तो जाएगा फोर टाइम्स ऑफ प्लस फोर ओनली। अब हम इसको सॉल्व कर देंगे तो ये हो जाएगा के इंटू के स्क्वायर प्लस सिक्स के प्लस नाइन प्लस फोर अपॉन फोर टाइम्स ऑफ के प्लस वन इंटू के प्लस टू इंटू के प्लस थ्री, तो हो जाएगा के क्यूब प्लस सिक्स के स्क्वायर प्लस नाइन के प्लस फोर अपॉन फोर टाइम्स ऑफ के प्लस वन इंटू के प्लस टू इंटू के प्लस थ्री। तो देखिए आपको डिनोमिनेटर में क्या चाहिए, के प्लस टू और के प्लस थ्री, तो के प्लस वन कटना चाहिए, मतलब ऊपर एक फैक्टर आएगा के प्लस वन। तो ऑल ऑफ यू जस्ट एम्फसाइज ऑन दिस डेट क्यूबिक को आप के प्लस वन के टर्म्स में कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि ये क्यूबिक है तो आप तीन बार के प्लस वन लिख लीजिए। ये मैं आपको शॉर्ट ट्रिक सिखा रहा हूँ जिससे आप इमीडिएटली क्यूबिक को फैक्टराइज कर सकते हैं। डिनोमिनेटर में हमने कोई चेंज नहीं किया तो हमने डिनोमिनेटर को एज इट इज लिख लिया। अब देखिए के क्यूब ऑब्टेन करने के लिए आपको पहला कोफिशियंट लिखना पड़ेगा के स्क्वायर, क्योंकि के स्क्वायर के से मल्टीप्लाई होकर के क्यूब बन रहा है। सिमिलरली के स्क्वायर वन से मल्टीप्लाई होकर सिर्फ के स्क्वायर बन रहा है, बट मुझे फाइव के स्क्वायर चाहिए तो मैं अगला टर्म लिखूंगा फाइव के, ताकि फाइव के से मल्टीप्लाई होकर सिक्स के स्क्वायर बन जाए टोटल। और फाइव के वन से मल्टीप्लाई हुआ तो फाइव के बना, और मुझे चाहिए नाइन के, तो मुझे फोर के और चाहिए तो मैं प्लस फोर लिख दूंगा। तो देखिए आप इसको फैक्टराइज कर सकते हैं, मीन्स आपका जो राइट हैंड साइड आ जाएगा, मीन्स मेरा लेफ्ट हैंड साइड तो सेम रहेगा, वन अपॉन वन इंटू टू इंटू थ्री प्लस वन अपॉन टू इंटू थ्री इंटू फोर प्लस वन अपॉन थ्री इंटू फोर इंटू फाइव प्लस सो ऑन प्लस वन अपॉन माई लास्ट टर्म इज के प्लस वन इंटू के प्लस टू इंटू के प्लस थ्री। और यहाँ का जो टर्म आ जाएगा राइट हैंड साइड का, तो मैंने एलसीएम ले लिया फोर ऑफ के प्लस वन इंटू के प्लस टू इंटू के प्लस थ्री, इसमें से के प्लस वन कॉमन आ गया और जो बाकी फैक्टर्स बचे दैट इज के स्क्वायर प्लस फाइव के प्लस फोर, के स्क्वायर प्लस फाइव के प्लस फोर। तो आप के प्लस वन को कैंसिल कर दीजिए और इसको फैक्टराइज कर सकते हैं, के प्लस वन इंटू के प्लस फोर अपॉन फोर टाइम्स ऑफ के प्लस टू इंटू के प्लस थ्री, और यही आपका आर एच एस है। तो देयरफॉर यू कैन से पी ऑफ के प्लस वन इज ट्रू। सो द सेम थिंग विद द अबव थ्री स्टेप्स एंड पी एम आई पी ऑफ एन इज ट्रू। तो हमने पी एम आई अप्लाई किया और तीनों स्टेप्स ट्रू हो गए, तो प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन अप्लाई करेगा और आपका गिवन क्वेश्चन ट्रूथ होगा। तो अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19। आप लोग को मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, एन इंटू एन प्लस वन इंटू एन प्लस फाइव इज ए मल्टीपल ऑफ थ्री।
आइए देखते हैं ऐसे क्वेश्चंस कैसे करते हैं जिसमें आपको मल्टीपल प्रूफ करना होता है. तो लेट पी ऑफ एन बी सच दैट एन इंटू एन प्लस वन इंटू एन प्लस फाइव इज ए मल्टीपल ऑफ थ्री. स्टेप वन, फॉर एन इज इक्वल टू वन, वन इंटू वन प्लस वन इंटू वन प्लस फाइव, दिस इज टू इंटू सिक्स दैट इज ट्वेल्व विच इज अ मल्टीपल ऑफ थ्री. देयरफॉर पी ऑफ वन इज टू. स्टेप टू, फॉर एज्यूम पी ऑफ एन इज ट्रू फॉर एन इज इक्वल टू के वेयर के बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर. जैसे के पी ऑफ के इज सच दैट के इंटू के प्लस वन इंटू के प्लस फाइव इज ए मल्टीपल ऑफ थ्री. सो दिस वी कैन सॉल्व. इसकी सॉल्विंग के लिए आपको इम्पॉर्टेंट है कि आप इसको लिखिए के सॉल्व कर लीजिए के स्क्वायर प्लस सिक्स के प्लस फाइव इज इक्वल टू लेट्स से थ्री क्यू वेयर क्यू इज एनी नेचुरल नंबर. तो आप इसे करिए के क्यू प्लस सिक्स के स्क्वायर प्लस फाइव के इज इक्वल टू थ्री क्यू. देखिए ये जो स्टेप मैं बता रहा हूँ ये एब्सोल्युटली नया स्टेप है. इस स्टेप के बिना भी आप सॉल्व कर सकते हो और इस स्टेप के साथ भी. तो के क्यूब इसमें सबसे बड़ा डिग्री वाला टर्म है. ऐसी कंडीशन में जो सबसे बड़ा डिग्री वाला टर्म आए उसकी वैल्यू बाकी सब के टर्म्स में निकाल लीजिए. मतलब के क्यूब इज इक्वल टू थ्री क्यू माइनस सिक्स के स्क्वायर माइनस फाइव के. इसको आप इक्वेशन वन ले लीजिए. अब आप स्टार्ट करिए स्टेप थ्री टू प्रूफ पी ऑफ के प्लस वन इज ट्रू. आपको ये प्रूफ करना है कि पी ऑफ के प्लस वन ट्रू है. तो व्हाट इज माई पी ऑफ के प्लस वन. माई पी ऑफ के प्लस वन इज के प्लस वन इंटू के प्लस वन प्लस वन इंटू के प्लस वन प्लस फाइव. तो इसको आप सॉल्व कर लीजिए दैट इज के प्लस वन एंड दिस इज के प्लस टू इंटू के प्लस सिक्स. हो जाएगा के स्क्वायर प्लस एट के प्लस ट्वेल्व. फर्दर सॉल्व कर लीजिए के क्यूब प्लस एट के स्क्वायर प्लस ट्वेल्व के प्लस के स्क्वायर प्लस एट के प्लस ट्वेल्व. हो जाएगा के क्यूब प्लस नाइन के स्क्वायर प्लस ट्वेंटी के प्लस ट्वेल्व. तो आप के क्यूब की वैल्यू रख सकते हैं दैट इज थ्री क्यू माइनस सिक्स के स्क्वायर माइनस फाइव के प्लस नाइन के स्क्वायर प्लस ट्वेंटी के प्लस ट्वेल्व. हो जाएगा थ्री क्यू प्लस थ्री के स्क्वायर प्लस फिफ्टीन के प्लस ट्वेल्व. और थ्री आप कॉमन ले सकते हैं क्यू प्लस के स्क्वायर प्लस फाइव के प्लस ट्वेल्व. सो विल से विच इज अ मल्टीपल ऑफ थ्री. देयरफॉर पी ऑफ के प्लस वन इज अ मल्टीपल ऑफ थ्री. Then with the same step, with the above three steps, and PMI, P of n is 2. आइए चलते हैं आगे. हमारा अगला क्वेश्चन, अगला हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 21. क्वेश्चन नंबर 21 आप लोगों के लिए लिख देता हूँ. x raised to power 2n minus y raised to power 2n is divisible by x plus 1. इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करने के लिए हम स्टार्ट करेंगे लेट p of n is such that x to the power 2n minus y to the power 2n is divisible by x plus 1. स्टेप वन, पी ऑफ वन इज सच दैट एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर विच इज एक्स प्लस वाई
into x minus y. So we'll say x square minus y square, which is divisible by x plus y. Step 2. Assume P of n is true for n is equal to k, where k belongs to natural number, that is x to the power 2k minus y to the power 2k is divisible by x plus y, or x to the power 2k minus y to the power 2k is equal to q times of x plus y. तो आप ये भी बोल सकते हैं x to the power 2k आपका क्या हो जाएगा, y to the power 2k plus q times of x plus y. Step 3. For n is equal to k plus 1, x to the power 2 times of k plus 1 minus y to the power 2 times of k plus 1. तो जाएगा x to the power 2k into x square minus y to the power 2k into y square. x to the power 2k की आप वैल्यू रख दीजिए, which is y to the power 2k plus q times of x plus y into x square minus y to the power 2k into y square. तो आप सॉल्व कर दीजिए, y 2k into x square minus plus q times of x plus y into x square minus y to the power 2k of y square. जब आप y 2k कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा x square minus y square plus q times of x plus y into x square. तो आप सम में से x plus y कॉमन ले सकते हैं, तो ये बचेगा y to the power 2k x minus y plus q times of x square which is divisible by x plus y. Therefore, P of k plus 1 is true. In this fashion, you can solve this question. अब हम अपना करेंगे next question, question number 24th. Question number 24th आपके लिए लिख देता हूँ. Question number 24th है 2n plus 7 is less than n plus 3 का whole square. आइए चलते हैं और अगला question करते हैं. Let P of n be such that 2n plus 7 is less than n plus 3 का whole square. Step 1. For n is equal to 1, 2 into 1 plus 7 is less than 1 plus 3 का whole square. Or 9 is less than 16, which is true. Therefore, P of 1 is true. Step 2. Assume that the statement is true for n is equal to k, where k belongs to natural number. So therefore 2k plus 7 is less than k plus 3 ka whole square. Now in this type of inequalities, you can always add something on left hand and right hand side. तो pk plus 1 के लिए मतलब to prove p of k plus 1 is true, इसके true होने के लिए आपका जो left hand वाला side वाला term है वो चाहिए 2k plus 9 plus 7 है. तो to prove p of k plus 1 is true, adding 2 on both sides of inequality at step 3, at step 2. मतलब आप इसके दोनों तरफ 2 ऐड कर दीजिए. और 2 टाइम्स ऑफ k प्लस 1 प्लस 7 इज लेस देन k स्क्वायर प्लस ओवर हियर वी विल से इट इज 6k प्लस 9 प्लस 2 एंड दिस टर्म विल बी सर्टेनली लेस देन k square plus 6k
ओके, विल डू इट इन द नेक्स्ट स्टेप. और टू टाइम्स ऑफ के प्लस वन प्लस सेवन इज लेस देन के स्क्वायर प्लस सिक्स के प्लस इलेवन एंड दिस विल बी लेस देन के स्क्वायर प्लस एट के प्लस सिक्सटीन सिंस के बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर. डेफिनेटली वी हैव इंक्रीज के एंड वी हैव इंक्रीज दिस इलेवन ऑल्सो. So now we'll compare only the first and the last part, that is 2k plus 1 plus 7 is less than k square plus 8k plus 16. Aur aap isko likh sakte hain 2 times of k plus 1 plus 7 is less than k plus 1 plus 3 ka whole square. Therefore p of k plus 1 is 2. To is tarike se inequality wale questions mein aapko kuch add karna hai. So hope I am able to clarify all your बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ पीएमआई. मैंने पूरा ट्राई किया कि आपको पीएमआई अच्छे से समझ में आ जाए. कुछ क्वेश्चन छूट गए हों, आपकी और भी कुछ डाउट्स हों तो कृपया हमें लिखिए. वील डेफिनेटली क्लैरिफाई एंड इमीजिएटली रिस्पॉन्ड यू. टिल दैट टाइम हैव अ ग्रेट डे अहेड.